नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो ग्रिलिंटस सिरप का रिव्यू। ग्रिलिंटस सिरप मशहूर दवा में से एक है। यह वार्डेक्स फार्मास्यूटिकल का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। दोस्तों, यह सभी प्रकार के कफ के लिए फ़ायदेमंद है। ड्राई कफ, स्मोकिंग कफ, वेट कफ, एलर्जिक कफ, कॉमन कोल्ड, ब्रोंकाइटिस के इलाज की बेहतरीन दवा है। दोस्तों, ये सभी प्रकार के कफ के इलाज की बेमिसाल दवा है। यह ड्राई कफ, एलर्जिक कंडीशन जैसे कि नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना आदि के इलाज में कारगर है। दोस्तों, ये कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जिक है, एंटीटसिव है। दोस्तों, ये 100 ml की ग्लास की बोतल में आता है। आकर्षक लुक है। ये आकर्षक ऐसे कार्टून में आता है। दोस्तों, ये लोगो देखिए आप भी। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल ग्रिलिंटस सिरप खरीदा है। ये बहुत ही फायदेमंद है। जानते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फन, क्लोरफेनेरामाइन मैलेट, ग्वाफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड। डेक्स्ट्रोमेथार्फन ड्राई कफ का इलाज करता है। CPM मतलब क्लोरफेनेरामाइन मैलेट एलर्जिक सिम्टम से राहत देता है। CPM बेस्ट एंटी एलर्जिक है। रनी नोज, वाटर आइज, स्नीजिंग का सही इलाज करता है। दोस्तों, ये ब्रोंकाइटिस के इलाज में फायदेमंद है। ग्वाफेंसिन कफ एक्सपेक्टोरेंट है, एंटीटसिव है। अमोनियम क्लोराइड एक्सपेक्टोरेंट है, साइड इफेक्ट है स्टमक अपसेट। दोस्तों, यह नॉन नार्कोटिक कफ सप्रेसेंट है, इससे ड्राउजीनेस नहीं होता। सभी बच्चे और बड़े इसे पसंद करते हैं। टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सीलेंट है। इसी कारण इसे बच्चों से दूर रखेगा, नहीं तो बच्चे पूरी की पूरी बोतल खत्म कर सकते हैं। इसकी मात्रा डॉक्टर तय करेगा, क्योंकि ये वजन के हिसाब से देनी पड़ती है। अडल्ट में सिर्फ 5 ml दिन में 3 या 4 बार देना है। बच्चों में डॉक्टर मात्रा तय करेगा। ये शेड्यूल एज्ड रखे, इसे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदे। सभी एक्सपर्ट डॉक्टर की पसंद है। ये सेफ है, इफेक्टिव है और सस्ता भी है। कॉस्ट है सिर्फ 86 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।